أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبَنِيهِ وَهُوَ يَعِدُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك بكلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك ما لم ينفعوك إلا ما قد كتبه الله لك، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك ما لم يضروك إلا ما قد كتبه الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي. اسٹیج پر تشریف فرما، علماء کرام، بزرگان دین، جمعیت کے احباب اور ذمہ داران، اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے بزرگان دین، نوجوان دوستوں، مائیں بہنوں اور میرے چھوٹے بھائیوں، ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو جس کو چاہے اپنے سے جوڑتا ہے، وہ جس کو چاہے ایمان کی دولت سے نوازتا ہے، اور جس کو چاہے ایمان کی دولت سے محروم رکھتا ہے. بھلے اس نے ہمیں حکومت سے نہیں نوازا، لیکن توحید کے کلمے سے نوازا. بھلے اس نے ہمیں کسی ملک کا سربراہ تو نہیں بنایا، لیکن کلمہ توحید سے نوازا. بھلے اس نے ہمیں کسی فوج کا کمانڈر تو نہیں بنایا، لیکن ہمیں توحید جیسے کلمے سے نوازا. کتنے بڑے بڑے دانشور ہیں جنہوں نے چاند پر بھی قدم رکھا لیکن توحید نصیب نہیں ہوئی. کتنے بڑے بڑے دانشوران ہیں جنہوں نے بڑی بڑی کتابیں لکھیں لیکن پھر بھی انہیں توحید کا کلمہ نصیب نہیں ہوا. بس یہ خاص دولت ہے جو اپنے خاص خاص بندوں کو عطا کرتا ہے. لکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کو ہادی اور مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. سامعین کرام، آج میں جس ٹاپک پر آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوا ہوں، میرا ٹاپک ہے: بچوں کو عقیدہ توحید کیسے سکھایا جائے. بنیادی طور پر اس ٹاپک کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ توحید صرف بڑے لوگوں کے سمجھنے کا سبجیکٹ ہے اور بڑے لوگوں کو ہی سمجھایا جاتا ہے. ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو توحید جیسے ٹاپک سے دور رکھا جاتا ہے، یہ سمجھ کر یہ بھی چھوٹے ہیں، جب بڑے ہو جائیں گے تو سمجھ جائیں گے، اس طرح کہہ کر ان کو نظر انداز کیا جاتا ہے. لیکن اس محفل میں ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو بھی نظر انداز نہیں کیا گیا ہے اور ان کا بھی خیال رکھتے ہوئے اس ٹاپک کا انتخاب کیا گیا ہے. سامعین کرام، جس ملک میں ہم رہتے ہیں، اس ملک میں فی الوقت لگ بھگ 45 کروڑ بچے ہیں. اس وقت ہندوستان میں 45 کروڑ بچے ہیں.
और हर साल 2,70,00,000 बच्चे पैदा होते हैं और उनमें से लगभग 20,00,000 बच्चे 5 साल की उम्र को पहुंचने तक ही वो इंतकाल कर जाते हैं। और इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर लगभग 6 करोड़ बच्चे गैरेजों में, होटलों में, कारखानों में, फैक्ट्रियों में, रोड़ों पर काम कर रहे हैं। इस मुल्क ने 2006 में ये कानून बना रखा है कि 15 साल से कम उम्र का बच्चा वो काम नहीं कर सकता, उसको काम पर रखना भी मना है और उसका काम करना भी मना है। लेकिन इसके बावजूद भी ये काम पर लगे हुए हैं और लगभग 4,00,000 बच्चे लावारिस हैं जिनका पता ही नहीं कि इनका बाप कौन है, पता ही नहीं कि इनकी माँ कौन है, ये कहाँ से आए कोई पता ही नहीं है। दुनिया भर के लोगों में ये जज्बा बड़े ही शिद्दत के साथ पाया जाता है कि बच्चों को पढ़ाना चाहिए, बच्चों को तालीम देना चाहिए। दुनिया का हर आदमी चाहता है कि मेरा बेटा मुझसे बड़ा बने। अगर मैं ताजिर हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा ताजिर बने। अगर मैं डॉक्टर हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा डॉक्टर बने। अगर मैं प्रॉपर्टी का मालिक हूं तो मेरा बड़ा मुझसे ज्यादा प्रॉपर्टी का मालिक हो। अगर मैं उस्ताद हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा उस्ताद बने। अगर मैं दानिश्वर हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा दानिश्वर बने। यह हर माँ बाप की जो है ख्वाहिश हुआ करती है और इसी ख्वाहिश को लेकर हमारे माँ बाप अपने बच्चों को तालीम दे रहे हैं। और हमारे माँ बाप जिस तालीम को दे रहे हैं, जिस गर्ज से दे रहे हैं, उसका मकसद रोटी कपड़ा मकान की तलाश है। दोस्तों आज देखेंगे आप कि अगर मैं इस स्कूल में पढ़ाऊंगा तो इस स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे आगे चलकर अच्छे जॉब पर जाते हैं, अच्छे डॉक्टर बनते हैं, अच्छे इंजीनियर बनते हैं, अच्छे लॉयर बनते हैं और ज्यादा कमाने वाले बनते हैं, इसलिए इस स्कूल में वो पढ़ाना चाहता है। मोटी मोटी फीस अदा करके इसी स्कूल में पढ़ाना चाहता है, इस नीयत से, इस गर्ज से कि यहाँ पढ़ने वाले बच्चे अच्छा कमाना शुरू कर देते हैं, अच्छे पोस्ट पर जाते हैं, अच्छा जॉब वो हासिल करते हैं। इसी गर्ज से माँ बाप अपनी गाड़ी कमाई को ऐसी तालीम पर लगा रहे हैं कि उस तालीम ने उन बच्चों को सिर्फ पैसा कमाना सिखाया, खून चूस कर पैसा कमाना सिखाया और मरे हुए आदमी को वेंटिलेटर पर चढ़ाकर फीस बनाना सिखाया। खास खास कंपनियों की जो है रिश्वत लेकर उनकी दवाएं लिखाना सिखाया और खास खास दवाखानों कंपनियों की जो है वहां पर ऑपरेशन का जो है रिम्द बताकर वहां पर फीस जो है उसने हासिल करना सिखाया। यहां की तालीम ने, इस तालीम ने लोगों को कैसे बेवकूफ बनाया जाए, तिजारत के एतबार से कैसे बेवकूफ बनाया जाए, चैन के बार से कैसे बेवकूफ बनाया जाए। एमबीए की बड़ी बड़ी डिग्रियां इसलिए दिलवाई कि किसी न किसी कौम का पैसा ये चूसने वाला बन जाए। ये मकसद है आज हमारी इस तालीम का। सामने किराम, ये मकसद के साथ साथ एक मोमिन का मकसद इससे भी बड़ा होना चाहिए। हमारे बच्चों की फिक्र हम करते हैं कि मेरे मरने के बाद मेरा बेटा क्या बनेगा, मेरे बेटे के बारे में वो सोचता रहता हूं कि वो कितना जो है मुझे माल छोड़कर जाना चाहिए, नौकरी को लगा कर जाना चाहिए, जॉब पर लगा कर जाना चाहिए और न जाने क्या क्या हम प्लान बनाते हैं। लेकिन जरा पलट कर अपने असलाफ को देखें, क्या सलाफ क्या दुआ करते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, वजनुबनी वबनी अन नअबुदल असनाम। ऐ परदिगारा वजनुबनी तू मुझे भी बचाना, वबनी और मेरे बच्चों को भी बचाना, अन नअबुदल असनाम बुतों की पूजा से मुझे भी महफूज रखना और मेरे बच्चों को भी महफूज रखना। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जहां अपनी फिक्र कर रहे हैं वहीं पर अपने बच्चों की तौहीद की फिक्र कर रहे हैं, तो हमें भी अपने बच्चों की तौहीद की फिक्र करने की जरूरत है। दोस्तों
जहां हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं उन बच्चों के सिलेबस में देखो कौन सी किताब है जिसमें अल्लाह का तारुफ किया जा रहा है, कौन सी किताब है जिसमें नबी का तारुफ किया जा रहा है, कौन सी किताब है जिसमें माँ बाप के साथ हुस्ने सुलूक की तालीम दी जा रही हो, कौन सी किताब है जिसमें पड़ोसी के साथ हुस्ने सुलूक की तालीम दी जा रही हो। कहे भी आपको नहीं मिलेगा। इन स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हमारे मासूम मासूम छोटे छोटे बच्चे अपने जिंदगी के बिल्कुल 6-6 घंटे स्कूल में बिता कर वापस लौट कर आते हैं, लेकिन वहां पर उन्हें ये दीन की तालीम नहीं दी जाती है, वहां पर अल्लाह से जोड़ने की बातें नहीं की जाती है। अफसोस का मकाम है। मैंने कॉलेज में पढ़ाते हुए क्लास में पूछा कि बेटे हमें कितने टाइम की नमाज पढ़ना है, कितने वक्त की नमाज हमें पढ़ना है, तो स्टूडेंट खड़े होकर कहता है कि सर वन इज दैट एट लंच टाइम एंड सेकेंड वन इज दैट बिफोर सनसेट एंड थर्ड इज दैट आफ्टर सनसेट एंड फोर्थ इज दैट एट डिनर टाइम। क्या कह रहा है, कितने टाइम की नमाज पढ़ना है? तो स्टूडेंट कहता है कि सर एक तो लंच टाइम हमें पढ़ना है और दूसरा सनसेट से पहले सूरज गुरूब होने से पहले पढ़ना है और तीसरा सूरज गुरूब होने के बाद पढ़ना है और चौथा डिनर टाइम में पढ़ना है। उसको जहर का नाम नहीं मालूम, असर का नाम नहीं मालूम, मगरिब का नाम नहीं मालूम, ईशा का नाम नहीं मालूम, बल्कि फजर का तस्वुर ही उसके पास नहीं है। इंटर का बच्चा, ऑफिसर का बच्चा, वो नेवी ऑफिसर का बच्चा जिसके पास जहर का नाम नहीं मालूम, असर का नाम नहीं मालूम, मगरिब का नाम नहीं मालूम और ईशा का नाम नहीं मालूम, फजर का नाम उसका उसके उसके शऊर में भी नहीं है, तो फिर हमारी नस्ल का क्या होगा, इन छोटे छोटे मासूम बच्चों का क्या होगा। ये आज स्कूल में पढ़ रहे हैं, कल कॉलेज में पढ़ने वाले बनेंगे और फिर उसके बाद ये आगे बढ़कर जो है बड़े बड़े जिम्मेदारी बनने वाले हैं, इनका ये हाल है। और हाल ही में अभी बकरीद गुजरी ना भाई, बकरीद के जो है लगभग एक हफ्ते के बाद एक स्टूडेंट का कॉल आता है। स्टूडेंट मुझसे पूछ रहा है कि सर माई मॉम टोल्ड दैट टू आस्क यू कैन वी सेक्रीफाइस नाउ। सर हमारी अम्मी ने मुझसे कहा है कि आपको कॉल करके पूछ लूं कि अब हम कुर्बानी कर सकते हैं एक हफ्ते के बाद, क्या हम कुर्बानी कर सकते हैं। मैंने पूछा व्हाई नाउ भाई, अब कुर्बानी क्यों करना चाह रहे हैं। नो सर एट दैट टाइम आवर फ्रिज वाज नॉट फंक्शनिंग। ओ नाइस, वो बकरीद के मौके पर हमारा फ्रिज काम नहीं कर रहा था, अगर हम तब कुर्बानी करते तो गोश्त कहाँ रखते, लिहाजा हम उस वक्त जो है फ्रिज के खराब होने की वजह से कुर्बानी नहीं किए, अब हम कुर्बानी करना चाहते। क्यों, फ्रिज हमारा बन चुका है, फ्रिज हमारा बन चुका है, अब कुर्बानी करना चाहते हैं। ये पोजीशन है दोस्त हमारे स्टूडेंट्स की और हमारे बच्चों की, हमारे जो है ये नौजवानों की ये कैफियत है। तो और आगे क्या होगा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने लिए दुआ की, हाँ वह जुनूबनी व बनी अन्नाबुद अलअस्नाम, परदिगारा मुझे भी बचा ले और मेरी औलाद को बचा ले। तो औलाद को भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद की तालीम देना चाहते हैं। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह तबारक व तआला हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में कहता है, क्या कहता है कि इद हदर याकूब अल मौत इद قال لبنيه ما تعبدون من بعدي। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के मरने का टाइम करीब आ जाता है तो उन्होंने अपने बच्चों को बुलाया, उन्होंने अपने बच्चों को जमा किया। قال ما تعبدون من بعدي, बच्चों मेरे मरने के बाद तुम लोग किसकी इबादत करोगे। कितना बड़ा प्यारा क्वेश्चन है दोस्त, क्या फिक्र है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को, क्या उन्होंने ये देखा कि अपने बच्चों को मैंने क्या प्रॉपर्टी दी, अपने बच्चों को मैंने क्या माल दिया, अपने बच्चों को मैंने क्या दौलत दी, अपने बच्चों को मैंने क्या तिजारत दिया। ये आज हम सोचते रहते हैं कि मेरे मरने के बाद मेरे बेटा कभी मोहताज नहीं बनना, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा कर्ज वाला नहीं बनना, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा बीमार नहीं होना, मेरे मरने के बाद मेरे बेटे आपस में जायदाद को बराबर डिवाइड करना, वो लड़ना नहीं झगड़ना नहीं और जो है सुकून से कार
بار بار کرتے ہوئے جانا، یہ آج ہماری فکر ہوتی ہے۔ لیکن یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں مَا تَعْبُدُونَ مِن بَعْدِ، بچوں میرے بعد تم لوگ کس کی عبادت کرو گے؟ قالو، کہتے ہیں جواب بچے، نَعْبُدُ الٰہ، نَعْبُدُ، ہاں نَعْبُدُ الٰہ کا، کہ اب ابو جان ہم آپ کے الہ کی بات کریں گے، وَإِلَهَ وَإِلَهَ اِبْرَاهِيمَ وَإِلَهَ آبَائِكَ اِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ۔ ابو آپ کو زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کے مرنے کے بعد بھی ہم آپ ہی کے رب کی عبادت کریں گے اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کی عبادت کریں گے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کی عبادت کریں گے، اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کی عبادت کریں گے۔ یہ اپنے باپ کو تسلی دے رہے ہیں، بچوں کی فکر کی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے تو توحید کی فکر کی کہ کس کی عبادت کریں گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی فکر کی، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید کی فکر کی۔ حضرت لقمان کیا کہتے ہیں، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِدُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، اپنے بیٹے سے لقمان نے یہ نصیحت کرتے ہوئے کہا، بیٹے دیکھو یاد رکھنا زندگی میں کبھی شرک نہ کرنا، اس لیے کہ شرک شرک جو ہے بہت بڑا گناہ ہے۔ تو لقمان نے یہی فکر کی۔ اور ذرا دیکھو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو، کہ بھئی اتنا بڑا علم یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا گیا، تو ان سے پوچھا کہ بھئی علم آپ کو کہاں سے ملا؟ ہاں کیا کہتے ہیں، ہاں واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب، میں نے اپنے باپ دادا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب کی جو ہے میں نے پیروی کی۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام توحید کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو علم عطا کیا، ایسا علم عطا کیا کہ اس زمانے میں اس علم کی ساری دنیا محتاج تھی۔ بھائی بادشاہ خواب دیکھ رہا ہے کہ بھائی یہ 7 موٹی گائے ہیں، یہ 7 دبلی گائے ہیں، یہ دبلی گائے موٹی گائے کو کھا جا رہی ہے، یہ 7 سوکھی بالیاں ہیں، یہ 7 ہری بالیاں ہیں، یہ 7 سوکھی بالیاں ہری بالیوں کو کھا جا رہی ہیں۔ بادشاہ خواب دیکھتا ہے، اس خواب کی تعبیر جو ہے پوچھنا چاہتا ہے، درباریوں سے پوچھا پتا نہیں چلا، دانشوروں سے پوچھا پتا نہیں چلا، کسی سے پتا نہیں چلتا ہے، پریشان پریشان رہتا ہے۔ اتنے میں کسی نے کہا کہ جیل میں ایک آدمی ہے، وہ خواب کی تعبیر بتا سکتا ہے، جا کر ان سے پوچھا تعبیر، تو آپ نے تعبیر بتائی، 7 سال خوب بارش ہوگی، اس میں اناج بہت زیادہ اگے گا، اناج کو جمع کر کے رکھنا، اس کے بعد والے 7 سال آئیں گے جس میں بارش نہیں ہوگا، اناج کم ہو جائے گا، وہاں استعمال کرنا۔ تعلیم دے دی، تعبیر دے دی، اور آپ نے آئیڈیا بتا دیا۔ یہ آئیڈیا، یہ علم کہاں سے ملا؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنے سے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنے سے، اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنے سے علم عطا کیا گیا۔ آج ہمارے بچے اگر توحید کو جو ہے سمجھیں گے، توحید کو پی جائیں گے، تو اللہ ہمارے بچوں کو ایسا علم عطا کرے گا، اس علم کی ساری دنیا محتاج رہے گی، اور ان بچوں کے علم سے دنیا کے مسائل حل ہوتے جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ بچے ہمارے ہیں، ان بچوں کو توحید کی تعلیم دینا ہوگا۔ اگر توحید کی تعلیم نہیں دو گے تو کیا ہوگا؟ اگر توحید کی تعلیم نہیں دو گے، بھلے آپ نے ان کو ڈاکٹر بنایا ہوگا، بھلے آپ نے اس کو پائلٹ بنایا ہوگا، بھلے آپ نے اس کو بڑا دانشور بنایا ہوگا، بھلے آپ نے اس کو انجینئر بنایا، کچھ بھی آپ نے بنایا ہوگا، کل انعام بلہم اضل، ارے یہ بیلوں کی طرح ہیں بلکہ اس سے بھی بدتر ہیں۔ ہمارے بچے اگر توحید سے واقف نہیں ہوں گے، توحید کے علم سے محروم رہیں گے، تو شرک آ جائے گا، اور شرک آ جانا یہ جانوروں سے بدتر ہو جائیں گے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بیل سے بدتر ہو، آپ کا بچہ گدھے سے بدتر ہو، آپ کا بچہ جو ہے بھینس سے بدتر ہو؟ نہیں نا، نہیں چاہتے، تو پھر توحید سکھاؤ تو پھر یہ انسان بنیں گے، اور اگر توحید نہیں سکھاؤ گے شرک آ جائے گا۔ توحید جہاں ہٹ جاتی ہے فوراً وہاں پر شرک آ جاتا ہے، اگر شرک آ جاتا ہے تو پھر ہمارا بچہ احساس کم تری کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ اگر ہمارے بچے کے پاس اگر توحید کی تعلیم نہیں ہے تو کمزور سہاروں کی تلاش میں رہے گا،
अगर हमारे बच्चे को तौहीद की तालीम नहीं मिली और शिर्क में वो पला बड़ा, तो हमारा बच्चा बिल्कुल जो है वो छोटे छोटे चीजों से डरता रहेगा। अगर किसी के पास तौहीद की तालीम नहीं है ना, उसके घर के सामने 3 लीमू रखकर देखो सुबह के बाद उसकी क्या हालत होती है। जिसके पास तौहीद नहीं होती है, उसके घर के सामने 3 लीमू बस ऐसे सजा के देखो आप, सुबह उठने के बाद इतना परेशान रहता है कि पसीने छूट जाते हैं, बीपी हाई हो जाता है और घर से बाहर नहीं निकलता। उधर मुर्शिद को कॉल करके बोलता है कि साहब हमारे घर के सामने कुछ हो रहा है। हाँ, 3 लीमू ऐसे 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 रखकर देखो आप, परेशान हो जाएगा। लीमू के साथ लीमू को अगर सुई चुभो के रखो आप, खलास हार्ट अटैक आ जाएगा उसको। क्यों? डर है यार, तौहीद नहीं उसके पास। तौहीद वाला है, लीमू है, कौन बिगाड़ सकता यार हमारा। चलो आयतुल कुर्सी पढ़ो, आयतुल कुर्सी पढ़ के वो हटा के फेंक देगा, वो अपनी बीवी को नहीं बोलेगा ऐसा हुआ बोलकर। लेकिन अगर ये तौहीद नहीं है उसके पास, बीवी को बुलाएगा, ये क्या हो रहा है, बच्चे तुम यहां नहीं जाना, बच्चे तुम नहीं छीना, तुम हटो जी, दूर हटो, तुम हटो, फ्लाटो फ्लाटो, परेशान परेशान हो जाएगा। क्यों? तौहीद उस बच्चे के पास नहीं थी। ऐसे बड़ा, ऐसे बढ़कर बैल बन के आगे बढ़ गया। सामने किराम, अगर तौहीद अगर अपने बच्चों को नहीं सिखाएंगे तो आपका बच्चा बदअहद हो जाएगा। वादा करेगा लेकिन वादे की पाबंदी नहीं करेगा, जबान देगा लेकिन जबान की पाबंदी नहीं करेगा। क्यों? अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे कहा था, अलस्तु बिरब्बिकुम, बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? कुला बला, हमने कहा था हाँ परदिगारा, तू ही हमारा रब है। अगर तौहीद नहीं समझता है, शिर्क में जाता है, तो गोया वो अल्लाह के अहद को तोड़ रहा है। जो अल्लाह के अहद को तोड़ सकता है, वो किसी के भी अहद को तोड़ सकता है। एक प्रिंसिपल है, उसके नीचे जो है एक जो है एम्प्लॉयज है। अगर ये कॉमन एम्प्लॉयज प्रिंसिपल से कोई वादा करते हैं, आसानी से तोड़ देते हैं, जब ये कॉमन एम्प्लॉयज प्रिंसिपल के वादों को तोड़ देते हैं, तो आम एम्प्लॉयज के वादों को तो और तोड़ना शुरू कर देते हैं। वो लोग डर ही नहीं है, प्रिंसिपल का डर रख कर वादे को पूरा कर सकता था, लेकिन जो प्रिंसिपल प्रिंसिपल से नहीं डरता वो दूसरों से क्या डर सकता है। जो रब से नहीं डरता, रब के वादों को पूरा नहीं करता, शिर्क करने लग जाता है, तो फिर वो किसी से वो बदअहदी करना शुरू कर देता है। तो क्या आप चाहेंगे क्या आपका बच्चा बुजदिल हो? नहीं। क्या आप चाहेंगे आपका बच्चा जो है बदाद हो? नहीं। क्या आप चाहेंगे आपका बच्चा जो है कमजोर सारों के पीछे पड़ जाए? नहीं। क्या आप चाहेंगे आपका बच्चा छोटे छोटे चीजों डरता रहे? नहीं। क्या आप चाहेंगे क्या आपका बच्चा जो है अल्लाह को छोड़कर हर जगह सर झुकाने वाला बन जाए? नहीं। अगर आप नहीं चाहते हैं ना, आओ इन छोटे छोटे मासूम बच्चों को सिखाएंगे। कैसे सिखाएंगे? मसला है, आज का टॉपिक वही है। अपने टॉपिक पर आने के लिए मुझे इतना देर जो है तमीज बांधना पड़ा। कैसे सिखाएंगे दोस्तों? तौहीद सिखाने के लिए अपने बच्चों को कोई खास वक्त में लेकर बैठ रहे हैं और उनको जो है बिठा रहे हैं, बड़ो बच्चों पढ़ो बच्चों, ये किताब याद करो, ये तौहीद का सबक है, ये सवाल जवाब याद करो, रटो। नहीं, इससे कुछ होने वाला नहीं। अल्लाह के रसूल कैसे क्या करते थे? وعن عمر بن سلمة رضي الله تعالى عنه قال كنت غلاما في حجر النبي صلى الله عليه وسلم। عمر بن ابي سلمة बड़े होने के बाद अपने बचपन का किस्सा सुना रहे हैं। كنت غلاما, मैं छोटा बच्चा था, फी हिजर नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी के गोद में बैठा करता था। क्या प्यारा बच्चा है जी, माशाल्लाह। हाँ, नबी का गोद उस बच्चे को नसीब हो रहा है, नबी के गोद में बैठा करता था। अच्छा, नबी के गोद में बैठा हुआ हूं, दस्तरखान सामने लगा हुआ है, वो कहलत यदि तीशु इलाहादा व इलाहादा व इलाहादा, जब दस्तरखान लग जाता मैं कभी यहां से खा लेता, कभी वहां से खा लेता, कभी यहां से खा लेता। फकौल, नबी ने मुझसे कहा, या गुलाम, ऐ बच्चे, समिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर खाओ। यह तौहीद।
دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد پریکٹیکلی نبی اللہ تبارک و تعالی کے ذات کو اس بچے کے دل میں بٹھا رہے ہیں. سم اللہ بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ بیٹھے. وَقُلْ بِيَمِينِكَ سیدھے ہاتھ سے کھانا. وَقُلْ مِمَّا يَلِيكَ اور اپنے سامنے سے کھانا. اس حدیث کے تین ٹکڑوں کے اندر پہلا ٹکڑا بسم اللہ کہہ کر بچے کو اللہ تبارک و تعالی کی ذات کی جو ہے ذات کو جس کی ذہن میں بٹھا رہا اللہ کے رسول. آپ بھی بیٹھے ہوئے بیٹے ہم کھانا کھا رہے ہیں, کیا پڑھنا چاہیے بیٹے؟ بسم اللہ. بہت اچھا بچہ, پیارا بچہ ہے میرا, بسم اللہ بول کے کھانا چاہیے. بیٹے یہ صرف کھانا کھاتے وقت ہی بسم اللہ بولنا ہے یا آپ جب آئس کریم کھاتے ہو تب بھی بولنا ہے؟ ہاں ابو آئس کریم کھاتے وقت بھی بولنا ہے. بہت اچھے بچے. چاکلیٹ کھاتے وقت بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. پاپڑ کھاتے بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. سموسہ کھاتے بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. گلاب جامن کھاتے بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. ایسے بچوں کو پریکٹیکلی آپ سمجھائیں گے. بچے بیٹے یہ اللہ کا نام کیوں لیتے ہم لوگ؟ اللہ کا نام کیوں لیتے بیٹے؟ نہیں معلوم ابو اللہ کا نام کیوں لیتے نہیں معلوم. بیٹے یہ نعمت ہے نا اللہ نے ہم کو دے رکھی ہے, اس لیے ہم اللہ کا نام لیتے ہیں. اللہ کی ذات بٹھا رہے ہیں. اللہ کی یہ نعمت ہے. کس نے بنایا گلاب جامن؟ کس نے دیے گلاب جامن؟ کس نے دیے بریانی؟ کس نے دیا چکن؟ کس نے دیا آپ کو روٹی؟ کس نے دی مٹھائی؟ کس نے دیا آپ کو چاکلیٹ؟ کس نے دیا آپ کو یہ آئس کریم؟ سب اللہ نے دیا ہے, سب اللہ نے دیا. بیٹے یہ ماؤز ہے, او کھاؤ کیسا ہے؟ کتنا اچھا لگ رہا ماشاء اللہ. ایپل ہے, یہ کھاؤ. دونوں کا مزہ الگ ہے کہ سیم سیم ہے؟ نہیں ابو الگ الگ ہے. اچھا بیٹے یہ انار ہے, یہ کھاؤ, یہ الگ الگ ہے. یہ ذرا چکن ہے, یہ کھاؤ, یہ الگ ہے. دیکھا بیٹے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماؤز کو بھی پیدا کیا, سیب کو بھی پیدا کیا, انار کو بھی پیدا کیا, چکن کو بھی پیدا کیا, اور سب کو ایک ہی پانی سے پیدا کیا. ماؤز کو بھی وہی پانی, اور انار کو بھی وہی پانی, سیب کو بھی وہی پانی. ایک ہی پانی سے اللہ کتنے چیزیں اللہ نے پیدا کیا ہے ماشاءاللہ. بیٹے سمجھانا ہے اس کو, الگ الگ طریقے سمجھانا ہے. ابو آپ اللہ اللہ بہت بولتے, بھائی اللہ ہے کہاں؟ بیٹے اللہ جو ہے نا سات آسمانوں پر عرش پر ہے. اچھا ابو کیا ہم اللہ کو دیکھ سکتے؟ نہیں بیٹے اللہ کو ہم نہیں دے سکتے. پھر کب دیکھ سکتے ابو؟ ہم جب جنت میں جائیں گے نا تب دیکھ سکتے انشاءاللہ. کئی کو نہیں دیکھ سکتے ابو, اللہ کو دیکھنا چاہیے نا. ہو بیٹے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ایسے ہی بولے تھے, ہاں اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا لن ترانی, موسیٰ تم مجھے دیکھ نہیں سکتے, اور اگر دیکھنے کی ضد کرتے ہو تو ذرا پہاڑ پر دیکھو اور وہاں پر میری روشنی میں ڈالتا ہوں, اگر پہاڑ قائم رہے پھر تم مجھے دیکھ سکتے ہو. اللہ نے پہاڑ پر اپنی تجلی ڈالی, روشنی ڈالی, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, اس لیے ہماری آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. بیٹے بتاؤ یہ سورج ہے, دھوپ تیزی سے جب آتے رہتی ہے کیا ہم سورج کو دیکھ سکتے؟ نہیں دیکھ سکتے. تو ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی نور ہے, ویسے اللہ تعالیٰ روشنی ہے, ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے. کب دیکھیں گے؟ جنت میں جائیں گے تو انشاءاللہ دیکھیں گے. پریکٹیکل سمجھانا اپنے بچوں کو. دوستو دیکھو آپ ذرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ, اور اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ساتھ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ یا غلام اے بچے, عجیب باتیں. اتدری ما حق اللہ علی العباد, بچے کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ تبارک و تعالیٰ پر کیا ہے؟ جی توحید کی تعلیم دے رہے ہیں. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ اسے کہہ رہے ہیں کہ بیٹھے دیکھو احفظ اللہ یحفظک, تم اللہ کو یاد کرو اللہ تمہیں یاد کرے گا. احفظ اللہ تجد تجاہک, تم اللہ کو یاد کرو اللہ کو اپنے سامنے تم پاؤ گے.
یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں. آج ہمارا بچہ گھر سے نکلتا ہے تو ہمیں ڈر رہتا ہے کہ ہمارے بچہ واپس آئے گا نہیں آئے گا. آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا کے اندر اسکولوں میں کیا ہو رہا ہے, کیسے جو ہے حادثے ہو رہے ہیں, لوگ کیسے پریشان ہیں, ماں باپ کیسے پریشان ہیں. آج ویسے ہم بھی پریشان ہیں, لیکن یہاں پر ذرا سکھانا ہوگا بچوں سے, بچے جب کبھی کوئی مشکل میں ہوں گے نا, آپ اللہ کو یاد کرنا, آپ اللہ کو یاد کرنا. بیٹے کبھی تمہیں چرکا لگتا ہے, ہر جگہ امی ہی پکارتے ہو, امی نہیں پکارنا بیٹے, اللہ پکارنا. کبھی کانٹا چھپ جاتا ہے, امی کہتے ہو, امی نہیں بیٹے, اللہ کہنا. کبھی چلتے ٹھوکر لگ جاتی ہے, امی پکارتے ہو, امی نہیں پکارنا بیٹے, اللہ پکارنا. کبھی گر جاتے ہو کھیلتے کھیلتے, فٹ بال کھیلتے ہوئے گر جاتے ہو, کبڈی کھیلتے گر جاتے ہو, کرکٹ کھیلتے گر جاتے ہو, گرتے ہی امی ابو نہیں پکارنا, اللہ کو پکارنا بیٹے. کیوں؟ اللہ تمہاری حفاظت کرنے والا ہے, اللہ تمہاری حفاظت کرنے والا ہے. کبھی کوئی اسکول سے واپس لوٹتے وقت تمہیں اپنے آٹو میں بلائے تو وہاں پر اس آٹو والے کے پاس نہیں جانا, انون پرسن ہے وہاں نہیں جانا, اللہ کو یاد کرنا. کوئی تم کو چاکلیٹ دے کھانے کے لیے اسکول سے باہر جاتے ہوئے چاکلیٹ نہیں کھانا, اللہ کو یاد کرنا. کوئی تم کھانے کی مٹھائی دے راستے میں آدمی, اس مٹھائی کو نہیں کھانا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا. یہ بچوں کو سکھانا ہوگا دوست, ان بچوں کو سکھانا ہوگا. اگر آپ سکھائیں گے تو یہی باتیں بچے جو ہے یاد کر کے بڑے بنیں گے. اور ان بچوں کو جو ہے آپ جو ہے سکھائیں گے توحید. آپ عبارت لکھیں گھر میں, آئی لو اللہ, لکھو آپ, اذان کا جواب دیں گے. میں کہہ رہا تھا ہمارے بچوں کو عبارتیں لکھ کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت پیدا کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ نے گھر میں انٹر ہوں گے تو گھر کے دروازے پر لکھیں گے آئی لو اللہ, آپ کمرے میں لکھیں گے آئی پرے فار اللہ, آپ اور کسی کمرے میں لکھیں گے آئی لو اسلام, آئی ایم مسلم. اس کے بیگ پر آئی لو اللہ لکھا ہونا چاہیے, اس کی کمپاس باکس پر آئی لو اللہ لکھا ہونا چاہیے, اس کے بیگ پر آئی لو اللہ ہونا جو ہے لکھا ہونا چاہیے, اس کے اسکول کے بورڈ پر لکھا ہونا چاہیے آئی لو اللہ لکھا ہونا چاہیے. ہر جگہ بچے کو نظر آئے, اس کے ذہن میں بیٹھے, اس کو ہم ٹیچر بن کر ہوم ورک دے رہے ہیں آئی لو اللہ, بیٹے 10 times اس کو لکھو. اللہ سے محبت کرتا آئی لو اسلام, اس کو 10 times لکھو. آئی پرے فار اللہ, آئی ایم گیونگ فار اللہ, جو اخلاص کی باتیں ہیں وہ سب بچوں کو لکھا لکھا کر یاد کرنا چاہیے, اس کو یاد دلانا چاہیے. اور اپنے بچوں کو ریمز بھی یاد دلائیں, توحید والے ریمز یاد دلائیں. جیسے ابھی جو ہے میرے تقریر شروع ہونے سے پہلے جو صاحب نے نظم پڑھی, ماشاءاللہ کتنی پیاری آواز ہے, کتنے دل سوز انداز سے توحید کا پیغام اس میں ہے. ویسے توحید والے ریمز اپنے بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے. ہمارے بچے کیا پڑھ رہے ہیں؟ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار پڑھ رہے ہیں. ہاں, آپ جتنے ریمز ہمارے اسکول کے اکیڈمک لائف میں پڑھائے جا رہے ہیں, کسی بھی ریم کو اٹھا کر دیکھو, اس میں کوئی مورل جو ہے اس میں لیسن نہیں ہوگا. اس ریم کا کیا مطلب ہے, اس ریم سے کیا فائدہ ہے, اس ریم کا جو ہے معنی کیا ہے, ہمارے لائف سے کیا تعلق ہے, کوئی پتہ نہیں اس کا. اور جانتے ہیں آپ, یہ ٹوئنکل ٹوئنکل ہے, یہ رنگا رنگا روزز ہے, سون سو یہ ہے, یہ 150-200-700 سال پہلے لکھے سو یہ ریمز ہیں. اور جانی جانی اس پپا تو بچوں کے زبان پر چڑھا ہوا ہے. ہاں, اس کا آتھر کون ہے, لکھنے والا کون ہے, کسی کو کچھ پتا نہیں. ہر بچہ جانی جانی پڑھ رہا ہے, پڑھتا ہوا نظر آتا. یوٹیوب پر آپ ٹائپ کر کے دیکھیں گے جانی جانی ایس پپا کو, اس ریمز کو دیکھنے والے سننے والے 25 crore جو ہے, 30 crore, 40 crore, 50 crore لوگ اس کو جو ہے سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں. کیا سکھا رہا ہے ہمارے بچوں کو جانی جانی ایس پپا, ایٹنگ شوگر نو پپا. باپ پوچھ رہا ہے جانی کیا تم شکر کھا رہے ہو, نو پپا. وہ صحیح بول رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے, بولو جھوٹ بول رہا ہے. وہ شکر کھاتے رہتا لیکن پھر بھی کیا بولتا, نو پپا, ٹیلنگ لائز,
झूठ बोल रहे हो? नो पापा, अगेन झूठ बोल रहा है, फिर दोबारा झूठ बोल रहा है। ओपन योर माउथ, हा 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 हा, ये भी हंसता है, वो भी हंसता है। तो झूठ बोलकर एंजॉय कर रहा है, ये झूठ को सुनकर ये एंजॉय कर रहा है। इस रेम का क्या ताल्लुक हमारी लाइफ से? क्या मॉरल जो है लेसन इसके अंदर है? कुछ नहीं। झूठ सिखा रहा अपने बच्चों को दोस्त, झूठ सिखा रहा अपने बच्चों को स्कूलों के अंदर। इस रेम्स को लात मारो और तौहीद वाले रेम समझाओ और रिसालत वाले रेम्स उनको जो है बना कर दो, माँ बाप के रेम्स बना कर दो। ऐसे रेम जिसमें लेसन हो, मॉरल स्टोरी हो, मॉरल लेसन हो, ऐसे रेम्स अपने बच्चों को पढ़ाने की जरूरत है। और इसी तरह अपने बच्चों को याद रखना जो भी सिखा रहे हैं, जरा माने को, मतलब को समझा कर जो सिखाना है उसी में तौहीद है। खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह बोलते हो, बेटे किसका नाम है? अल्लाह का नाम। हाँ, अल्लाह का नाम है इसमें। सो रहे, अल्लाहुम्मा बिस्मिका मुत भाई हो, अल्लाहुम्मा बिस्मिका, ऐ अल्लाह, फिर तौहीद यहाँ पर आ जा रही है। सो कर उड़ता है, हाँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, वहाँ फिर तौहीद आ रही है। हाँ, हर जगह बच्चा जो है घर से निकलता है बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यहाँ पर भी तौहीद है। घर में दाखिल होता बिस्मिल्लाह, यहाँ पर भी तौहीद है। वो टॉयलेट में जाता है, वहां पर उस दुआ के अंदर भी तौहीद है। बाहर निकलता है, वहां पर भी तौहीद है। हर जगह कपड़े पहनता है, उसमें भी तौहीद है। किसमें तौहीद नहीं? हर जगह तौहीद है, हर जगह तौहीद है। अपने बच्चों को दुआएं सिखाओ, लेकिन जरा माने और मतालिब को समझा कर सिखाते रहो। और अपने बच्चों को मस्जिदें लेकर जाओ, मस्जिदों के आसपास अपने घरों को बनाओ। अपने घर किराए से लेना है तो मस्जिद के आसपास अपने घरों को किराए से लो। क्यों? जब भी अजान सुनेगा ना तो आपके दिल में नमाज का ख्याल आ जाएगा। अभी आपने अजान सुनी, माशाल्लाह कितनी अच्छी आवाज से अजान दी जा रही थी। अच्छी आवाज से अजान सुनेंगे तो खुद बखुद नमाज का दिल चला जाएगा, बच्चे भी नमाज को निकलेंगे, वहां मस्जिद में जाएंगे तो ये तौहीद पुख्ती होगी। आज हमारे नौजवान तौहीद से महरूम है, क्यों? इनको मस्जिद से करीब नहीं किया जाता। जब देखो दरगाहों की फजीलत, जब देखो दरगाहों की फजीलत, उनको कब्रों से जोड़ा जा रहा है, मस्जिदों से दूर किया जा रहा है, तौहीद से दूर किया जा रहा है। मस्जिद से आएगा तो अल्लाह से मोहब्बत पैदा होगी, मस्जिद को आएगा तो अल्लाह से मांगेगा, मस्जिद को आएगा तो अल्लाह गिड़गिड़ाएगा। मस्जिद को आने से बच्चे में तौहीद पैदा होती है। तो हमारे बच्चों को मस्जिदों को ले जाने की जरूरत है। घर से लेकर निकलते हो, गाड़ी पर बिठा लिया, बेटे हम मस्जिद को जा रहे हैं, अल्लाह की खातिर जा रहे हैं, अल्लाह के दरबार में जा रहे हैं। घर से निकले, बिस्मिल्लाह तवक्कल तो बेटे तुम पढ़ो, गाड़ी पर बैठे, बेटे तुम पढ़ो, सुभान अल्लज़ी सख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना, मस्जिद दाखिल हुए, बेटे पढ़ो अल्लाहुम्मा इफ्तह ली, और मस्जिद से निकलते हैं, बेटे पढ़ो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका। हर जगह तौहीद, हर जगह तौहीद। मस्जिदों से करीब करो अपने बच्चों को, तो बच्चे तौहीद के करीब आते रहेंगे। और अपने बच्चों को कुरान से करीब करो, कुरान को जो है तोहफा दो, कुरान का गिफ्ट दो उन बच्चों को, दो नए नए कुरान लाकर उन गिफ्ट देते रहो। उनको जो है पढ़ना बिठाओ, पढ़ना सिखाओ। अगर घर में नेट है, यूट्यूब ऑन करो, छोटे छोटे बच्चे कितने हसीन और जमील आवाज से पढ़ते रहते हैं, उनके आवाज को सुनाओ, उनके पढ़ने के तरीके को सुनाओ। जब ये पढ़ेंगे, देखेंगे तो पढ़ेंगे। बच्चे को पढ़ो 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 बोलो, नहीं पढ़ता, देखो किसी को पढ़ते हुए पढ़ना शुरू करेगा। किसी को देखता है तो पढ़ना शुरू करता है, किसी को देखता है तो अमल करना शुरू कर देता है। बाप नमाज पढ़ता है तो बेटा शुरू कर देता है। बाप बेटा हुआ है जो है सीरियल देखते हुए, बेटे नमाज पढ़ो, पढ़ता नहीं पढ़ता। बेटे कुरान पढ़ो, वो नहीं पढ़ेगा। आपको भी आगे बढ़कर अमल करना होगा तो बच्चा आगे बढ़कर अमल करेगा। अपने घर में कमरा फिक्स कर दो, वहां पर नमाज का माहौल पैदा करो, जय नमाज बिछा के रख दो, घड़ी लगा के रख दो जिसमें अलार्म की आवाज आती रहे और जो है अजान वहां सुनाई देती रहे। बच्चा आपके साथ नमाज पढ़ना शुरू करेगा। घर में सुन्नत पढ़कर मस्जिदों को जाना सीखो। अगर घर में बच्चा आपका सूरत याद करता है, उस सूरतों को जो है बच्चों की सूरतों को अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करो, रिकॉर्ड करके फिर दोबारा सुनो अपने बच्चे को, कितना खुश होता है आपका बच्चा,
कैसे फिर पढ़ना शुरू कर देता है। वो सूरत अल-फातिहा पढ़कर सुनाता है, रिकॉर्ड करो सुनाओ उसको। कहता है अब्बू और एक सूरा पढ़ूंगा मैं। फिर पढ़ता है बच्चा, क्यों? वो देखता है रिकॉर्ड का, अपने रिकॉर्ड को देख रहा है। फिर याद करेगा। और उस बच्चे को फजीलत भी समझाते रहो, बेटा देखो तुम बिस्मिल्लाह बोलोगे ना, बिस्मिल्लाह में 19 हर्फ हैं, अल्फाबेट्स हैं, तो एक अल्फाबेट पर अल्लाह ताला 10 नेक अता करेगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलोगे तो 190 नेक तुम्हारे अकाउंट में आ गए, माशाल्लाह 190 नेक तुम्हारे पास आ गए। और सूरत अल-फातिहा पढ़ोगे तो इसमें 139 अल्फाबेट्स है, तो हर हर पर 10 नेकियां बोलेंगे तो 1319 जो है 90 आपके पास नेकियां आ गए। सूरे कौसर पढ़ता है बच्चा तो 42 इसमें अल्फाबेट्स हैं, तो 420 नेकियां तुम्हारे अकाउंट में आ गए। अजर को समझाते रहो, कुरान से जोड़ते रहो, और अपने बच्चों को जो है हाँ ये हिफ्ज कराते रहो, मस्जिदों को लाते रहो। और याद रखना, अपने बच्चों के साथ कुछ अल्फाज हैं कभी भी अदा नहीं करना। कभी अपने बच्चों से ये नहीं कहना तुम बदसूरत हो, कभी नहीं कहना दोस्त। तुम बददिमाग हो, कभी नहीं कहना। तुम कुन जहन हो, कभी नहीं कहना। तुम बोझ हो, उसे कभी नहीं कहना। तुम क्यों पैदा हुए, कभी नहीं कहना। तुम पैदा होते मर क्यों नहीं गए, कभी नहीं कहना। तुम फुलां की तरह कभी नहीं बन सकते, कभी नहीं कहना दोस्त। अगर आप बच्चों की तरबियत चाहते हैं, बच्चों को तौहीद पर लाना चाहते हैं, बच्चों को समझाना चाहते हैं, इन अल्फाज का कभी भी आप इस्तेमाल नहीं करना। इन अल्फाज को कभी आप नहीं दोहराना। अपने बच्चों से हमेशा यही कहना, अपने बच्चों से कहना कि हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, आप हमारे प्यारे बेटे हैं, आप नंबर 1 हैं, आप मुमताज हैं, आप बहुत खूबसूरत हैं, हमको फख्र है कि हम तुम्हारे बाप हैं, हमको फख्र है कि तुम हमारे बेटे हो, हमको भरोसा है तुम हमारा नाम रोशन करोगे, हमको भरोसा है तुम कभी धोखा नहीं दोगे, हमको भरोसा है कभी तुम झूठ नहीं बोलोगे, हमको भरोसा है कभी तुम लड़ाई नहीं करोगे। इस तरह के अल्फाज कहते रहना अपने बच्चों के साथ। ऐसे अल्फाज कहोगे तो बच्चे में अपनायत पैदा होती है। बच्चों में अपनायत को पैदा करना पड़ेगा। अगर वो आपको अपना नहीं समझता, फिर आप बच्चे को कुछ सिखा नहीं सकते। आपके घर में आने के बाद आपकी गाड़ी की आवाज को सुनकर बच्चा दौड़ते हुए आकर अब्बू कहते हुए डोर को खोलता है, समझ जाना क्या कामयाब बाप है। आप कुछ भी अपने बच्चे को सिखा सकते हो। आपके घर को आने के बाद दरवाजा खटखटाने के बाद दरवाजा खोलने की हिम्मत नहीं करता, कमरे में छुपने पर मजबूर है, किसी कोने में छुप कर बैठ जाता है, समझना कि तुम अपने बच्चे को अपना नहीं बना रहे हो। तुम कुछ सिखा नहीं सकते अपने बच्चे को। अपने बच्चों से मोहब्बत करो दोस्त, अपने बच्चों से मोहब्बत करो, अपनी बीवी से मोहब्बत करो। याद रखना, बच्चों से तो मोहब्बत कर रहे हो लेकिन बीवी को डांटते रहते हो, जब देखो डांट। तो बच्चों को आपके ऊपर भरोसा नहीं हो सकता है। आप अपने बच्चों के सामने बीवी को डांटोगे, आप अपने बच्चों के सामने बीवी को बुरा भला कहोगे, आप अपने बच्चों के सामने बीवी से झगड़ा करोगे, कभी आप पर बच्चा भरोसा नहीं कर सकता। जब बच्चे का भरोसा आप पर नहीं हो सकता है, तो आप कुछ सिखा नहीं सकते। कुछ भी बोलो उसके जहन में नहीं बैठता, कुछ भी बोलो उसके सीने में नहीं उतरता। मोहब्बत का माहौल क्रिएट करना होगा, मोहब्बत उल्फत की बातें करना होगा। कभी अपनी बीवी को जो तोहफा ला कर दो ताकि बच्चे देखते रहें, आपके बच्चे देखें कि हमारे अब्बू अम्मी से बहुत मोहब्बत करते हैं। आप कभी अपने बाप को तोहफा ला कर दें तो आपके बच्चे देखें कि हमारे अब्बू अम्मी से मोहब्बत करते हैं, हमारे अब्बू जो है अपने अब्बू से मोहब्बत करते हैं। ये सारी चीजें पैदा करने की जरूरत है दोस्तों। अगर ये चीजें पैदा करने में कामयाब हो जाओगे, आप कुछ भी सिखा सकते हो। बच्चा घोलता जाएगा पीता जाएगा। अगर आपकी पर्सनालिटी सही नहीं है, फिर आप बच्चों को लाख कुरान समझाओ, लाख हदीसें समझाओ, वो समझने वाले नहीं है। सबसे बड़ी तालीम बच्चों को
तौहीद की तालीम है। अगर इसको देने में कामयाब हो जाओगे तो आप कामयाब। आप क्या चाहते हैं? मेरा बेटा मेरा फरदार बनना, मेरा बेटा बुढ़ापे में मेरा सहारा बनना, मेरा बेटा मेरे आंखों का तारा बनना, मेरा बेटा मेरे बुढ़ापे में मेरे जो है मुझे मेरी खिदमत करने वाला बनना, मेरी इज्जत करने वाला बनना और मुझे अपने घर में रखने वाला बनना, मेरा एहतराम करने वाला बनना, मुझे सलाम करने वाला बनना, ये चाहते हो ना? अगर ये चाहते हो तो अपने बच्चों को अपना फरमाबरदार बनाने के बजाय रब का फरमाबरदार बना दो। अपने बच्चे से मत कहो बेटे माँ मेरी बात मानो, नहीं मानोगे तो थप्पड़ मारूंगा। अच्छा आपकी बात नहीं मानोगे तो थप्पड़ मारोगे, आप नहीं मानेगा बच्चा आपकी बात। आज आप अपना फरमाबरदार बनाना चाहते हैं ताकत के बलबूते पर, पावर के बलबूते पर, आज आपका बच्चा आपका बन जाएगा, कल बूढ़े हो जाएंगे तो फिर आपका बच्चा आपका नहीं रहेगा। बूढ़े हो जाएंगे कल आपका बच्चा आपका नहीं रहेगा। इसीलिए अपने बच्चों को रब का बनाओ, रब का बनाओ। जो बच्चा रब का बन जाता है वो सब का बन जाता है। वो आपका भी बनेगा, वो आपको अपनी मम्मी का भी बनेगा, वो अपनी बीवी का भी बनेगा, वो अपने बच्चों का बनेगा, वो अपने पड़ोसी का बनेगा, वो अपने कस्टमर का बनेगा। सारी दुनिया का बंदा बन सकता है जो रब का बन सकता है। जो रब का नहीं बन सकता, जो रब का नहीं बन पाया, वो किसी का बन नहीं पाता, वो किसी का बन नहीं पाता। जितने भी संग दिल लोग होते हैं ना, उन्होंने अल्लाह को समझा ही नहीं, अल्लाह को नहीं समझा, इसलिए वो संग दिल है। अगर अल्लाह को समझे होते संग दिल ना होते। संग दिल होने से बाप को तकलीफ, संग दिल होने से माँ को तकलीफ, संग दिल होने से बीवी को तकलीफ, संग दिल होने से बच्चों को तकलीफ, संग दिल होने से पड़ोस तकलीफ, संग दिल होने सबको तकलीफ। क्यों? अल्लाह को नहीं समझे वो लोग। अल्लाह को जो समझता है वो रहम दिल बनता है, जो अल्लाह को नहीं समझता वो संग दिल बनता है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं बारी ताला तो हम तमाम को अपने औलाद की कदर करने की तौफीक अता फरमा, तो हम तमाम को अपने औलाद से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा, तो हम तमाम को अपने औलाद को तौहीद की तरबियत देने की तौफीक अता फरमा, हम तमाम को अपने बच्चों से रब को जोड़ने की तौफीक अता फरमा, रब की मस्जिदों से जोड़ने की तौफीक अता फरमा। बारी ताला अपनी औलाद से जैसे उसकी जिस्मानी हालत से मोहब्बत करते हैं, दीन से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा, उसके दीन की फिक्र करने की तौफीक अता फरमा, वो नमाज ना पढ़े तो मोहब्बत से समझाने की तौफीक अता फरमा, वो कुरान ना पढ़े तो मोहब्बत से समझाने की तौफीक अता फरमा। बारी ताला जैसे हम असरी तालीम में दिलचस्पी लेकर बच्चों को तालीम देते हैं, पैसे खर्च करते हैं, वहीं दीन की तालीम में भी दिलचस्पी लेने और पैसे खर्च करके तालीम देने की तौफीक अता फरमा। आमीन। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।